لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قابل صد احترام حاضرین مجلس محترم مکرم سامعین اکرام نوجوانان مسلم اہل حدیث یوتھ فورس کے ذمہ داران آپ تمام احباب کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے لیے یقیناً یہ ایک اعزاز کی بات ہے کہ مجھے اس پلیٹ فارم پہ آپ لوگوں سے گفتگو کرنے کا موقع دیا گیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس سے قبل میں نے اس پلیٹ فارم پہ اس طرح سٹیج پہ کبھی گفتگو نہیں کی، اور میں خوش ہوں کہ نوجوانوں کا جذبہ، ان کا شوق، اور جس طرح ماشاءاللہ محسن صاحب اور ہمارے استاد محترم عبد مجید صاحب کے بیٹے عمار صاحب اور دیگر جو مقررین تھے، جس جذبے اور شوق کے ساتھ اور ولولے کے ساتھ آپ احباب کے سامنے کشمیر اور فلسطین کی گفتگو رکھ رہے تھے، یقیناً یہ انداز، یہ جذبہ، یہ جوش قابل تحسین ہے۔ میں اس طرح جذباتی تقریر تو نہیں کر سکتا، اور شاید کہ اس طرح کے وہ نعرے اور اس طرح ایک اظہار یکجہتی کا جو ایک پرجوش طریقہ ہے، اس کو تو شاید میں آپ کے سامنے نہ رکھ سکوں، لیکن میری کوشش یہ ہے کہ میں اپنے اس وقت میں جو مجھے دیا گیا ہے آپ کے ساتھ گفتگو کا، میں آپ کو مستقبل کے بارے میں چند ایک گزارشات یہ ضرور پیش کر دوں کہ ہمیں مستقبل میں کرنا کیا چاہیے، کرنے کا کام کیا ہے، چلنا چاہیے کس طرح ہے۔ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ کسی بھی نظم کو، کسی بھی جماعت کو، کسی بھی افراد کی قوت کو چلانے کے لیے جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ ڈسپلن ہوتا ہے۔ ڈسپلن کا معنی کیا ہے؟ جو ٹارگٹ آپ کو دیا گیا ہو، جو آپ کو وقت دیا گیا ہو، جو آپ کو افراد مینشن کیے گئے ہوں، یا جو بھی کام آپ کے ذمے لگایا گیا ہو، اس کام کو اتنے احسن انداز میں سر انجام دیا جائے کہ کام ذمے لگانے والا آپ کو شاباش دیے بغیر نہ رہ سکے۔ ایک بات ہمیشہ ذہن نشین رکھیں، کام کوئی بھی ہو، کرنا انسان نے ہوتا ہی ہے، لیکن اگر کام کو احسن انداز میں کیا جائے تو کام قابل تعریف بنتا ہے اور دنیا کی نگاہوں میں آتا ہے، اور اگر اسی کام کو ایک عام سے انداز اور عام سے پہلو سے کیا جائے تو اس کی کوئی ویلیو اور کوئی وقت نہیں ہوتی۔ میں اس کو ایک حدیث کی ایگزامپل سے بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر اس کے بعد دنیا کی مثال سے بھی آپ کو سمجھا دوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی، من توضع فأحسن الوضوء، جس نے وضو کیا، آپ نے کیا فرمایا، جس نے وضو کیا، اور پھر صرف وضو کے اوپر اپنی بات کا اکتفا نہیں کیا بلکہ فرمایا وضو تو کرنا ہی ہے، نماز پڑھنے کے لیے وضو تو کرنا ہی ہے، فرمایا جس نے
खूबसूरत अंदाज से एहतमाम के साथ शौक के साथ वुजू किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत वुजू के हर कतरे से उसके गुनाहों को मुआफ करता चला जाता है। एक आप नमाज पढ़ने के लिए एक बंदे को देखते हैं, वो ऐसे बस जल्दी जल्दी हाथ धोए मुंह धोए, उसने भी वुजू किया है, लेकिन उसको देखकर कोई बंदा ये नहीं कहेगा यार क्या बात है क्या जबरदस्त वुजू कर रहा, कहेगा कोई नहीं कहेगा। एक है कि आप वुजू करता हुआ एक शख्स को देखते हैं, वो ठहराव के साथ हाथ धो रहा है, चेक कर रहा है, अपने मुंह को देख रहा है, कोनिया चेक कर रहा है, एक एक चीज को वक्त दे रहा है, तवज्जा दे रहा है। ऐसे एहतमाम के साथ वुजू करने वाले को जब आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि यार नमाज तो इसने पढ़नी है लेकिन देखो कैसे खूबसूरत अंदाज में वुजू कर रहा है। इसी तरह इंसान की ना कोई भी ऐसी बात जब उसको एहतमाम के साथ किया जाता है और बार बार किया जाता है और मुसलसल किया जाता है तो वो उसकी पहचान बन जाती है। ये पहचान बनाने पे वक्त लगता है। कोई बंदा अगर सिर्फ रमजानुल मुबारक के अंदर नमाजें पढ़ना शुरू कर दे, ऐसे बहुत से लोग आपने देखे होंगे जो रमजान में नमाजें पढ़ते हैं, तो कोई बंदा अगर सिर्फ रमजान में नमाजें पढ़े और आगे पीछे ना पढ़े तो मुझे बताइए कोई भी उसको नमाजी कहता है? नहीं ना कहता। सिर्फ हाँ ये कैसे कह सकते हैं कि रमजानी नमाजी है, लेकिन उसको कोई भी नमाजी नहीं कहेगा। अगर किसी को नमाजी कहा जाता है तो वो उसको कहा जाता है जो रोजाना 5 वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां हाजिरी देता है। लोग कहते हैं ये नमाजी है, क्या पता चला? काम एहतमाम के साथ और मुसलसल करने से इंसान की पहचान बनती है, इंसान का नाम बनता है। और याद रखिए नाम जो है ना, नाम बनाना ही बहुत बड़ा कमाल होता है। ये कोई मामूली बात नहीं, नाम बनाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है और नाम बनाना चाहिए। जिनका दुनिया में नाम अच्छा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत वाले दिन जन्नती लोग वो होंगे जिनकी दुनिया में भी अच्छी पहचान थी, अच्छी शोहरत थी, लोग उन्हें अच्छे नाम से जानते थे। इसकी मैं एक दुनियावी मिसाल आपके सामने रख देता हूं। पूरी दुनिया के अंदर कितने ममालिक हैं, कितने कितने तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, कितनी कितनी टेक्नोलॉजी ममालिक के पास है, लेकिन दुनिया के अंदर एक ऐसा मुल्क है जिसने एक काम के ऊपर इतना फोकस किया, इतनी तवज्जो दी और मुसलसल दी कि पूरी दुनिया में अब जब मिसाल दी जाती है तो वक्त की पाबंदी में और सफाई सुथराई में जापान की मिसाल दी जाती है। आप बताएं दी जाती है कि नहीं दी जाती? वक्त की पाबंदी में और सफाई सुथराई में जापान की एग्जाम्पल दी जाती है। क्यों? इसलिए कि उन्होंने इस काम को हर हर प्लेटफॉर्म पे हर हर जगह एक छोटी सी 2 अफराद की मीटिंग होना तो उसमें भी, उनकी ट्रेन चलती हो तो उसमें भी, उनके इंटरनेशनल इवेंट हो तो उसमें भी, हत्ता के हर जगह पे उन्होंने वक्त की ऐसी पाबंदी करके दिखाई कि लोग वक्त की पाबंदी में मजबूर हो गए कि हम जापान की मिसाल दें। और सफाई के लेवल में वो ऐसे ऊपर गए कि अगर स्टेडियम में मैच भी है तो फुटबॉल का मैच खेलने के बाद उन्होंने स्टेडियम की सफाई करना शुरू कर दी। लोग देखकर उनकी मिसाल देने पर मजबूर हो गए कि ये कौम सफाई पसंद भी है और वक्त की पाबंद भी है। मैं भी आपको सिर्फ इन मिसालों से ये बताना चाहता हूं कि आप अहले हदीस यूथ फोर्स के जो इस प्लेटफॉर्म से मुंसलिक हैं तो अपने अंदर कोई ऐसा कमाल जरूर लाएं, अपने अंदर कोई ऐसी खूबी नुमाया जरूर लाएं कि लोग मजबूर हो जाएं एग्जाम्पल देने पर कि ये काम अगर कोई करता है तो वो अहले हदीस यूथ फोर्स करती है। ठीक है, होना चाहिए ना कि एक इनफरादी चीज। और जब नाम बन जाता है ना तो ये बात भी जहन नशीन रखें, हमारे मुआशरे के अंदर आसारे कदीमा की बहुत ज्यादा वैल्यू और बहुत वक्त समझी जाती है। आसारे कदीमा
के लिए मुमाली के अंदर बाकायदा शोबे कायम किए गए हैं और बाकायदा टीमें बनाई गई हैं जो क्या करती हैं, उन लोगों के उन अकवाम की बाकियात को या आसार को तलाश करती हैं जो आज से हजारों साल पहले दुनिया में कभी मौजूद थे और अब उनका नाम नहीं है। और जब वो मिल जाते हैं आसार, तो उनको अजायब घरों के अंदर, उनको मुल्की सतह के ऊपर नुमाइश के लिए और बड़े बड़े आर्टिकल उनके ऊपर लिखे जाते हैं और बड़े बड़े मुमालिक की लैब्स के अंदर उनके टेस्ट किए जाते हैं। यानी हमारे लिए वो चीजें बहुत ही नायाब और बहुत ही कीमती करार पाती। मैं आपको एक और मिसाल से बात समझाता हूं, एक दीनी मिसाल भी दे देता हूं और एक दुनियावी मिसाल भी दे देता हूं, ताकि दोनों बातें हमें समझ में आ जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त दुनिया में तशरीफ लाए तो बहुत सी ऐसी निशानियां जाहिर हो चुकी थी जिनसे लोगों को यह पता चल रहा था कि वो नबी आखिरुज़्ज़मा, जिनके आने से हिदायत की रोशनी और तौहीद का नूर फैलेगा, वो तशरीफ ला चुके हैं या लाने वाले हैं। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त अपनी वालिदा के बतन का हिस्सा थे, उस वक्त ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, ये सही रवायत है, उस वक्त ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपकी वालिदा को अपने जिस्म से निकलती हुई एक रोशनी दिखाई। ये रवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई कि मेरी माँ ने एक रोशनी देखी, उस रोशनी की इतनी ज्यादा रोशनाई थी कि शाम के महल्लात को भी उस रोशनी के अंदर रोशन होते हुए देखा गया। ये क्या था? ये एक इशारा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका नाम, आपकी पहचान, आपका काज, आपका मिशन, आपकी लाई हुई हिदायत, अल्लाह रब्बुल इज्जत इससे दुनिया को रोशनी अता करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त गजवा खंदक हुई, आप यहां पर मुझसे ज्यादा इस वाक्य को जानने वाले बैठे हैं, तो उस वक्त हालात ये थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तकलीफ के आलम में थे एक मरतबा कि आपने कुफार के साथ सुलह करने के लिए भी आमादगी का इजहार कर लिया। यानी आप ये चाहते थे कि सुलह ही कर लें चलें, लेकिन यानी ये बताना मकसूद है कि सख्ती कितनी थी। लेकिन इसके बाद क्या हुआ कि एक पत्थर तोड़ते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस वक्त हथौड़ा पकड़ाया गया, आपने वो पत्थर तोड़ा तो उसमें से रोशनी निकली। सहाबा ने पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रोशनी कैसी थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रोशनी में मुझे कैसरो किसरा के महलात दिखाए गए कि मेरी उम्मत ने उनको भी फतह कर लिया। अब आप इन दो मिसालों से जो बात मैं समझाना चाहता हूं वो क्या है कि कितने मुश्किल हालात हैं। कि हालात तो ये कह रहे हैं कि मदीना बचता नजर नहीं आ रहा, हालात तो ये कह रहे हैं कि ये चंद अफराद बचते नजर नहीं आ रहे, मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात कर रहे हैं कि आने वाले वक्तों में भी हमारा नाम रहेगा, आने वाले वक्तों में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत मुस्तकबिल में हमें तरक्की अता फरमाएगा। ये वो जोश और जज्बा है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को इस ऐलान से वदियत कर दिया कि तुमने कमजोर नहीं पड़ना है। इससे हमें यह भी समझ आती है कि हालात कैसे भी हों, मेरे यहाँ पर आपके कायदीन और यूथ फोर्स के कायदीन बैठे हैं, मैं उनको भी एक ये बात समझा देना चाहता हूं कि हालात कैसे भी हों मगर कभी भी अपने कारकुनान को और अपने जिनका आपको अमीर बनाया गया है, कभी भी उनको मायूसी का दरस देना ये लीडर का काम नहीं होता है। लीडर यही कहता है कि अगरचे खंदक हम खोद रहे हैं और काफिर हमारे सर पे खड़ा है, मगर एक वक्त आएगा तुम कैसरो किसरा को फतह कर लो। तो इसलिए इन दो मिसालों से ये बात समझ लीजिए कि इंसान को हमेशा सोच और फिक्र ये रखनी चाहिए कि उसने मुस्तकबिल में भी अपना नाम रोशन करना है। ये दो दीनी मिसालें मैंने आपको दे दी।
अब मैं दो दुनियावी मिसालें आपको दे देता हूं और फिर उसके बाद हम नतीजा निकाल लेंगे इंशाअल्लाह। इस वक्त दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा जंगल है अमेज़न के नाम से, आप जानते होंगे। दुनिया उस जंगल की वजह से ही कायम है। वैसे तो हर लम्हा अल्लाह ने हर चीज को एक दूसरे से अटैच किया है, लेकिन साइंस कहती है कि अमेज़न का जंगल जो है वो दुनिया को 25% ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। इतना बड़ा जंगल, उस जंगल के नाम के ऊपर एक बहुत बड़ी कंपनी बनाई गई है अमेज़न, जिसपे आप ऑनलाइन बिजनेस के लिए भी उसको यूज करते हैं। इस वक्त दुनिया में सबसे महंगी तरीन घड़ी जो बना रहा है वो अमेज़न है। अमेज़न एक कंपनी है जिसने दुनिया की सबसे महंगी तरीन घड़ी बनाई, और वो उस घड़ी का कमाल ये नहीं है कि उसको हाथ पे पहना जाता है, या उस घड़ी का कमाल ये नहीं है कि उसको किसी दीवार के ऊपर लगाया जाता है, बल्कि उस घड़ी का कमाल ये है कि उस बड़ी सी घड़ी को, इस डाइस जितनी होगी, जितना ये डाइस है, आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको उसकी पिक्चर मिल जाएंगी, तकरीबन शायद इससे भी बड़ी हो, उस घड़ी को एक पहाड़ के अंदर अंडरग्राउंड, ओपन भी नहीं, उस पहाड़ के अंदर अंडरग्राउंड उसको नसब किया गया है। मकसद क्या है? मकसद क्या है? ना उस पर किसी ने टाइम देखना है, ना उसका कोई उसका मुशाहिदा कर सकता है, ना उसका तजजिया कर सकता है, लेकिन जानते हैं कि उनका मकसद क्या है। अमेज़न के मालिक का मकसद क्या है? सोच की बात है, फिक्र की बात है। उसका मकसद उस घड़ी के बनाने का यह है कि वो ये कहता है कि आज से हजारों साल बाद जब हमारी इंसानों की ये नस्ल खत्म हो जाएगी, पता नहीं अमेरिका भी बचेगा कि नहीं बचेगा, पता नहीं हम बचेंगे कि नहीं बचेंगे, हजारों साल बाद जब यहां पर कोई और कौम आएगी, वो इस पहाड़ को खोदेगी तो ये घड़ी उनको हमारी पहचान बताएगी। ये उनको बताएगी कि यहां पर भी कोई दुनिया पे कोई लोग आबाद होकर गए थे, ये हमारी निशानी है। और इसी तरह दूसरी मिसाल अमेरिका के उन बच्चों की है जिनको यूनिवर्सिटी के अंदर अवार्ड इसलिए मिला गया, दिया गया कि उन्होंने एक बॉक्स बनाया। उस बॉक्स की खासियत ये थी कि उसको ऐसी धात से बनाया गया था कि जिसको हजारों साल भी अगर जमीन में दबाया जाए तो वो धात खत्म नहीं होगी। जब उनको पूछा गया कि ये बॉक्स बनाया क्यों आपने, क्या फायदा इसका, उनके टीचर ने उनको पूछा हम क्यों आपको इस पर अवार्ड दें, क्यों इस पर आपको पोजीशन दें, तो उन्होंने कहा सर हमने ये बॉक्स इसलिए बनाया है कि इस बॉक्स के अंदर हम अपनी आबाओ अजदाद की, अपनी अमेरिका की तारीखी किताबें इसके अंदर रख के अमेरिका की मट्टी में इस तरह के बॉक्सेस को हम दफन करेंगे ताकि हजारों साल बाद भी जो लोग आए वो इन बॉक्सेस को निकालकर हमारे बारे में जानकारी हासिल कर सकें। क्या माना कि वो ये चाहते हैं कि हमारा नाम बाद तक रहे, लेकिन उसके लिए मेहनत, उसके लिए कोशिश, उसके लिए सोच रखनी पड़ती है। मैं आपको इन मिसालों से यही पैगाम देना चाहता हूं कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर इतनी मेहनत करो, इतने शौक और वलवले से ये काम करो, और कुछ ऐसा जरूर करके जाओ कि रहती दुनिया तक लोग तुम्हारा नाम लें और तुम्हें याद करें। तारीख तो लिखी ही जाती है ना, जब तारीख लिखे जाए तो पता जरूर हो कि फैसलाबाद के अंदर, पाकिस्तान के अंदर यूथ फोर्स के नाम से कोई एक जमात थी, अहले हदीस के नाम से, यूथ फोर्स के नाम से कोई जमात थी फैसलाबाद के अंदर, उसकी ये नुमाया कारकर्दगी थी, उसकी ये नुमाया हैसियत। और अब आखिरी बात, क्योंकि इन्होंने मुझे बताया नहीं कि आपके पास कितना वक्त है, एंड का बोन है, दो बज के पचास मिनट तक, ठीक है, जदा करा, यानी 10 मिनट अभी मेरे पास है। अगली बात, कुछ बात मैं इस कश्मीर कॉज और इस हवाले से भी आपको कर दूं। देखिए, कश्मीर की इम्तियाजी हैसियत थी, वो एक अलग रियासत थी जो कि आर्टिकल 370 के तहत मोदी सरकार ने
सुप्रीम कोर्ट के जरिए से और अपनी पार्लियामेंट के जरिए से उसकी आईनी हैसियत, उसकी इम्तियाजी हैसियत जो है वो खत्म कर दी। यकीनन ये काम पाकिस्तान की कमजोरी की वजह से अमल पजीर हुआ। पाकिस्तान की तरफ से प्रेशर कम होगा, पाकिस्तान की तरफ से जो ताकत का मुजाहिरा था, कुव्वत का मुजाहिरा था, उसकी ये कमजोरी है कि कश्मीर की इम्तियाजी हैसियत जो है वो खत्म हो गई। लेकिन मैं और आप, हम कर क्या सकते हैं, हमें करना क्या चाहिए, वो तो आपको दीगर कायदीन और मुझसे पहले भी इजहारे यकजहती तो करवा रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ पर, मेरा यहाँ पे खड़ा होना और आपका यहाँ पे आना ही इजहारे यकजहती के लिए काफी है। लेकिन करने का काम क्या है? करने से पहले ये जानना जरूरी होता है कि आपके दुश्मन की चाल क्या है और दुश्मन के वार का तरीका क्या है, वो आपको आगे कहां फंसाना चाहता है और उसका अगला टारगेट क्या है। फलिहाजा ये बात ज़हन नशीन रख लें कि जंग नजरियात से लड़ी पहले जाती है और असलहे से बाद में लड़ी जाती है। इंडिया के अंदर ये विजन है मोदी का और वो अपने इस विजन में कामयाब जा रहा है, गो कि वो हमारा दुश्मन है, मगर 2014 से इक्तदार हासिल करने के बाद उसने जो वादे अपनी कौम से किए वो उनको पूरा करता चला जा रहा है। अफसोस की बात तो ये है कि मोदी की हकूमत खालिसतन हिंदू मजहब के नाम के ऊपर बनती है। ये बात आप जानते हैं, मोदी बीजेपी का जो लीडर है इंडिया के अंदर, उसकी जो हकूमत कायम होती है वो खालिसतन हिंदू मजहब का वोट उसको मिलता है। लेकिन अफसोस कि वो हिंदू होने के बावजूद, झूठे होने के बावजूद, अपने हाथों से बुतों को तराश कर उनकी परस्तिश करने के बावजूद वो हिंदू मजहब पर वोट देते हैं, लेकिन हम लोग मजहब के नाम पे वोट देने के लिए तैयार नहीं। ये भी एक अफसोस। वो हिंदू होकर इतने जज्बाती हैं, हिंदू होकर इतना जज्बा जज्बा और जोश है उनके अंदर। ये राम मंदिर की तामीर में आप उनका वलवला देखें, राम मंदिर की तामीर में उनके जोश और जज्बे और दलेरी और अपने झूठे मजहब के ऊपर जज्बाती होने की दलील मैं आपके सामने पेश करूं, 36 करोड़ डॉलर फंड, हकूमत का एक रुपया नहीं, 36 करोड़ डॉलर फंड है जो हिंदू मजहबी लोगों ने दिया है। जरूरत 22 करोड़ की थी, मोदी सरकार, खुद मोदी ने राम मंदिर का इफ्तिताह करने के लिए 11 दिन रोजे रखे, जो वर्थ जिसे वो कहते हैं, रोजा जिसे हम कहते हैं, भूखा रहना, 11 दिन वो भूखा रहा, फिर उसने राम मंदिर का इफ्तिताह किया। कहने का मकसद क्या है कि हम अपने दीन में मसलहत पसंदी, हम अपने दीन में हिकमत अमली, हम अपने दीन में बुजदिल नजर आते हैं, जो कि हमारा सच्चा दीन है और हमें अपने सच्चे होने पर राई के दाने बराबर शक नहीं है, लेकिन हम सच्चे होने के बावजूद कमजोर मसलहत पसंद नजर आते हैं और वो झूठे होने के बावजूद दलेर और जज्बाती नजर आते हैं। एक तो ये काम करने का है जो मैं आपको कहना चाहता हूं। नंबर एक, अपने लोगों में, अपने नौजवानों में ये तवज्जा उजागर करें कि तुम मुसलमान हो और मुसलमान होने के बाद तुम पाकिस्तानी हो और तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सच्चा मसलक, मसलक अहले हदीस दिया है। इस पे जज्बाती होना, इस पे जोश से काम लेना, इस पे तुम्हारे अंदर वलवला होना, खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बाहर की मौजों में इज्तिराब नहीं। इकबाल ने कहा था कि खुदा करे कि मुसलमानों, अल्लाह तुम्हारे ऊपर कोई तूफान लाए, क्योंकि दरिया का पानी उस वक्त ही अपने अंदर तुगयानी पैदा करता है जब दरिया में तूफान आता है। खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बाहर की मौजों में इज्तिराब नहीं। तुम्हारे अंदर तुगयानी होनी चाहिए, तुम्हारे अंदर वो लहरों का जोश होना चाहिए, तुम्हारे अंदर वो पलटना झपटना, लहू को गर्म रखने का बहाना होना चाहिए। इसलिए मैं पहला पैगाम आज की इस मजलिस की वसातत से आपको यह देना चाहूंगा कि बुजदिलों की तरह नहीं, कमजोरों की तरह नहीं,
और मसलहत पसंदी के नाम के ऊपर घरों में छुपकर नहीं, बल्कि अगर आपको मसल के अहले हदीस पर यकीन है, अपने सच्चे होने पर यकीन है, अगर आप इस यूथ फोर्स का हिस्सा हैं, तो फिर आपको इसमें जज्बाती होना चाहिए, वलवला आपके अंदर होना चाहिए, जोश आपके अंदर होना चाहिए, कुछ करने की हिम्मत, कुछ कर गुजरने का जज्बा और दलेरी ये आपके अंदर होनी चाहिए, तभी आपको दुनिया किसी नाम से याद कर सकती। बुजदिलों को कोई याद नहीं करता, नाम हमेशा बहादुरों का हुआ करता है। और सहाबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पुकार पर लब्बैक कहते थे, ये उनका जज्बा था, ये उनका वलवला था, ये उनकी दलेरी थी, ये उनकी बहादुरी थी। एक ये करने का काम। दूसरा जो करने का काम है वो क्या है, हम ये बात ज़हन नशीन रखें, इंसान आहिस्ता आहिस्ता स्लो पॉइजनिंग की तरह मुतासर हो रहा होता है और उसे पता नहीं चलता। मेरे पास वक्त कलील है, मैं सिर्फ एक मिसाल से आपको बात समझाना चाहूंगा कि आप जिस नजम का हिस्सा हैं, जिस प्लेटफॉर्म का हिस्सा हैं, जिस मसलक से, जिस दीन से आप अटैच हैं, कभी इस पर रहते हुए एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए और दूसरों की नकाली नहीं करनी चाहिए। हमारी नकाली का आलम तो यह है कि मैं एक मिसाल से, मौलाना अनस मदनी साहब हाफिज़कल्लाह मेरी इस बात को समझेंगे भी और ताईद भी करेंगे, शेख अगर आप हरम में जाएं तो हरम में मक्का के बैतुल्लाह के सामने खड़े होकर जो आपको सबसे बड़ी बिल्डिंग नजर आती है वो मक्का टावर है। बिल्डिंग मक्का टावर है। मक्का टावर मुसलमानों के गुलामी की अक्कासी करता है, मुसलमानों की गुलाम सोच की अक्कासी करता है। आप कहेंगे कि एक छोटे से बंदे ने जिसकी कोई हैसियत नहीं है इतनी बड़ी बात कह दी। मैं अपनी बात को मुदल्लिल करता हूं। मक्का टावर जो मक्का के अंदर हमारे बैतुल्लाह के सामने खड़ा किया गया है, वो मुसलमानों की गुलामाना जहनियत की अकासी इस तरह करता है कि उसे एक ब्रिटिश आर्किटेक्ट से डिजाइन करवाया गया है, जिसने मक्का टावर को अपने तर्ज तामीर के ऊपर तामीर करके बैतुल्लाह के सामने खड़ा कर दिया। आप ये घंटाघर देख रहे हैं और अब इस घंटाघर को देखने के बाद मक्का टावर को देखें, एक ही तर्ज तामीर है कि नहीं है? क्यों जी, एक ही तर्ज तामीर है कि नहीं है? बर्तानिया की इमारतें अगर गूगल पे सर्च करके जाके देख लीजिएगा, वही तर्ज तामीर आपको नजर आएगा। ये घंटाघर तो हम जानते ही है ना किसने बनाया, बर्तानवी आर्किटेक्ट ने बनाया। हमें अपने बैतुल्लाह के सामने इमारत बनवाने के लिए अगर आर्किटेक्ट भी मिला तो वो हमें बर्तानिया से लेना पड़ा। हमने मस्जिद कुर्तबा के डिजाइन के ऊपर क्यों ना वहां पर इमारत तामीर करवाई? हमारे घरों के नक्शे जो छोटी दीवारों के साथ और छोटे गेटों के साथ बनाए जाते हैं, ये इस्लामी तर्ज तामीर नहीं है। मैं अपनी बात जो इन मिसालों से आपके सामने रखना चाहता हूं वो क्या है कि अपने नौजवानों में इस्लामी फिक्र और इस्लामी तर्ज, इस्लामी लिबास, इस्लामी पहचान को फरोग दें। अगर आपका मदरसे का पढ़ा हुआ बच्चा, माजरत से कहना चाहूंगा, अगर आपके मदरसे के पढ़ा हुआ बच्चा वो 8 साल 7 साल पढ़ने के बाद भी वो शेड वाली टोपी पहनकर और टी शर्ट पहनकर फेसबुक पे तस्वीरें लगाए, तो आपको फिक्र करनी चाहिए कि आपके नजम में कहीं कमजोरी है, आपके फिक्र में कमजोरी है। आपके बच्चे अगर मौजूदा दौर के जदीद और मॉडर्न तर्ज के मोटिवेशनल्स को फॉलो करना शुरू कर दें, और आपके बच्चे अगर अपनी पहचान और अपनी शनाख्त को छुपाना शुरू कर दें, और आपके बच्चे अगर अपनी शनाख्त को छुपाएं, तो आपको फिक्र करनी चाहिए कि मोदी का विजन कामयाब हो रहा है। आखिरी बात, मोदी का विजन कामयाब, और क्या विजन? मोदी का विजन यह है कि 2040 तक मैं बर्रे सगीर से मुसलमानों की तारीख का खात्मा कर दूंगा। राम मंदिर जहां पे बनाया गया, अयोध्या उस शहर का नाम है उत्तर प्रदेश की, इसका पहले नाम फैजाबाद था। पहले नाम क्या था? फैजाबाद। मोदी ने तमाम हिंदुस्तान से मुसलमानों के नाम खत्म कर दिए, उनकी यूनिवर्सिटियों से, उनके लिटरेचर से, उनकी बाजारों से, गलियों से मुसलमानों के नाम खत्म कर दिए। मोदी का कहना यह है
2040 के बाद जो बच्चा पढ़ेगा उसे मुसलमानों की तारीख के बारे में पता नहीं होगा। मैं आपको ये पैगाम देता हूँ, अपने नौजवानों को बताओ हमारी तहजीब, हमारी सकाफत, हमारी पहचान इस्लाम है, हम मुसलमान हैं, हम पाकिस्तानी हैं, हमारा पहनावा क्या है, हमारा लिबास कैसा है, या हम अरब के मुकल्लिद बन जाते हैं उन जैसे लिबास पहन के, या हम यूरोप के मुकल्लिद बन जाते हैं, हमारी कोई पहचान नहीं। इसलिए एक आखिरी पैगाम यही है, अपनी पहचान पैदा करो, अपने नौजवानों के अंदर हौसला, हिम्मत और दलेरी पैदा करो कि तुम जहां पे हो, तुम जिस मुकाम पे हो, ये सबसे बुलंद मुकाम है और इसी मुकाम से अल्लाह ने तुम्हें इज्जत अता कर। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने माना मेरी आवाज़ नहीं जाएगी, मैंने माना मेरी आवाज़ नहीं जाएगी, दरो दीवार से टकरा कर पलट आएगी। अब भी मौका है करो पैदा फ़ज़ाए कायनात, अब भी मौका है करो पैदा फ़िज़ाए कायनात, वरना ये नस्ल बहारों को तरस जाएगी। आपके सामने हमारे ज़मीरों को झंझोड़ रहे थे फैसलाबाद की पहचान अजीम मोटिवेशनल मोहतरम बिलाल भट साहब। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह तबारक व ताला इनकी कही हुई बातों को अपने दिल में बसाने की तौफीक अता फरमाए।